नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आयुर्वेदा इंडिया में। इस चैनल में हम आपके लिए लेकर आते हैं आपके स्वास्थ्य से जुड़ी बहुत सारी रोचक बातें, घरेलू उपाय, आयुर्वेदिक नुस्खे। तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें आयुर्वेदा इंडिया को और क्लिक कर लें बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक करके आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि बिना दवाई के सर्दी जुकाम से छुटकारा दिलाने वाले ये उपाय। दोस्तों, सर्दी जुकाम का कोई स्थायी चिकित्सक नहीं होता। ये समस्या आमतौर पर 3-4 दिनों में अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन ठंड छाती में बैठ जाए तो गंभीर परिणाम दे सकती है। इसीलिए कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी जुकाम में होने वाली समस्याओं से बचने के लिए कुछ उपचार करने में बुराई नहीं है। जुकाम के दौरान लोगों को सिर दर्द, शरीर में दर्द और भारीपन महसूस होता है, जिसकी वजह से वो अपने काम पर ध्यान नहीं दे पाते। कई बार जो आपके रूटीन वर्क हैं वो भी सर्दी जुकाम की वजह से डिस्टर्ब हो जाते हैं। कॉमन कोल्ड की चिकित्सा का अर्थ दवाओं का सेवन करना नहीं है। आप चाहें तो घर पर कुछ खास नुस्खों के जरिए जुकाम को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला उपाय है कि पानी की कमी ना होने दें। आमतौर पर ऐसा देखा गया है कि जुकाम होने पर पानी या तरल पदार्थ का सेवन करने का मन नहीं करता। ऐसे में जुकाम की समस्या और बढ़ जाती है। जुकाम के दौरान मन ना करने पर भी थोड़ी थोड़ी देर में गर्म पानी पीते रहें। इसके साथ ही आप अन्य तरह के लिक्विड भी लेते रहें, जैसे कि सूप, हल्दी मिलाकर दूध, काली चाय। इसका सेवन करने से आपको कफ जमने की समस्या नहीं होगी, आपका कफ ढीला रहेगा। वहीं कैफीन और अल्कोहल का सेवन ना करें, क्योंकि इनसे यूरिन अधिक होता है और शरीर का फ्लूइड कम होता है। दूसरा उपाय, नाक को साफ रखें। जी हाँ दोस्तों, जुकाम के दौरान जरूरी है कि नाक से निकलने वाले द्रव्य को रोका ना जाए। समय समय पर सही तरीके से नाक की सफाई करें। इससे अंदर जमा कफ नाक के रास्ते बाहर आ जाता है और आपको हल्का महसूस होता है। अगर द्रव्य को निकलने से रोका जाए तो ये सिर में वापस चला जाता है, जो कि परेशानी का कारण बन सकता है। नाक साफ करने के बाद हाथ धोना ना भूलें। तीसरा उपाय, विटामिन का सेवन करते रहें। जी हाँ दोस्तों, जुकाम के दौरान विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन ई से भरपूर डाइट कफ और जुकाम के संक्रमण को खत्म करने और आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करते हैं। विटामिन सी एक एंटी इफेक्टिव विटामिन है, जो सर्दी के उपचार में काफी लाभदायक है। 1 गिलास गर्म पानी में नींबू के रस के साथ 1 चम्मच शहद मिलाकर पिएं। इससे भरपूर मात्रा में मौजूद विटामिन सी शरीर में प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएगा। इसके अलावा संतरे का सेवन भी फायदेमंद हो सकता है। चौथा उपाय, मसालेदार भोजन। जी हाँ दोस्तों, भारतीय मसालों से बने तीखे भोजन का सेवन जुकाम की समस्या में मददगार साबित हो सकता है। अत्यधिक ठंड और कफ से जकड़न की राहत के लिए मसाले से भरपूर डाइट काफी फायदेमंद हो सकती है। इस दौरान मीट, डेयरी उत्पाद और तले हुए भोजन से दूरी बरतनी भी उतनी ही जरूरी है। पांचवा उपाय है, गरारा करें। गले में दर्द की समस्या के कारण कुछ भी खाना पीना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में 1 गिलास गर्म पानी में चुटकी भर नमक, चुटकी भर खाने का सोडा मिलाकर दिन में 2 बार तथा रात में सोते समय गरारे करने से गले की खराश में आराम मिलता है। तो दोस्तों, ये थे घर पर ही घरेलू उपाय, जिनके जरिए आप सर्दी जुकाम से आसानी से राहत पा सकते हैं। अगर इसी तरह के और नुस्खे जानना चाहते हैं तो जुड़े रहें आयुर्वेदा इंडिया के साथ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।